ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੋ ਕੌਮਾਂ ਆਪਣਾ ਇਤਿਹਾਸ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹ ਤਬਾਹ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਨੂੰ ਨਸਲਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁਰਖੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੌਮ ਦੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੀ ਸਿਰ ਫਕਰ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਚਾ ਕਰਕੇ ਜੀਣ ਵਾਲੇ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਝੰਡਾ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਚਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸੋਗੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇਤਿਹਾਸ ਭੁੱਲ ਜਾਓਗੇ। ਅੱਜ ਐਸੀ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਦੋ ਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਸਗੋਂ ਸੈਂਕੜਿਆਂ ਵਾਰ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਚਾ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, ਮੋਗੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ, ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਿਸ ਨੇ ਹਾਕੀ ਦੇ ਜਾਦੂਗਰ ਵਜੋਂ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਚਮਕਾਇਆ, ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਸੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਡੇਲੀ ਪੋਸਟ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ, ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੀਨੀਅਰ ਸ਼ਬਦ ਕਵਾਉਣਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਸੱਚ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਇੰਡੀਆ ਆਖੋ, ਇੰਡੀਆ ਜ਼ਰੂਰ ਆਖੋ, ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਇੰਡੀਆ ਜ਼ਰੂਰ ਆਖੋ, ਇੰਡੀਆ ਮੇਰਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਨਮ ਇੱਥੇ ਲਿਆ, ਮੇਰੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਫਰੀਡਮ ਫਾਈਟਰ ਸੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਖੁਸ਼ੀ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਕੰਟਰੀ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ 48, ਫਾਦਰ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਬਾਰੇ ਸੁਣਦੇ ਹੀ ਸਾਂ ਵੀ ਤੂੰ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਖੇਡਦਾ, ਅੱਛਾ ਖੇਡਦਾ। ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਤੂੰ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚ ਆ ਕੇ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਦਾ, ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ। ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੀ। 48 ਦਾ ਓਲੰਪਿਕ, ਉਸ ਉਹ ਯਾਦਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਕਰੋ, ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਓ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਵਾਰ 48 'ਚ। 48 ਲੰਡਨ ਵੈਂਬਲੇ ਸਟੇਡੀਅਮ ਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਇੰਗਲੈਂਡ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਰਾਊਂਡ 'ਤੇ। ਔਰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦੱਸਦਿਆਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਟੀਮ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਸਾਂ, ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਫਾਈਨਲ ਜਿੱਤੀ। ਔਰ ਜਿੱਤਣ ਲਈ ਗੋਲ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਗੋਲ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਗੋਲ ਮੈਂ ਕੀਤੇ ਸੀ, 4-0 ਤੇ ਜਿੱਤੇ ਸਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਗੋਲ ਮੈਂ ਕੀਤੇ ਸੀ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟੀਮ ਨੇ ਦੂਸਰੇ ਦੋ ਕੀਤੇ, ਇੱਕ ਪੈਨਲਟੀ ਕਾਰਨਰ ਦਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਜੈਨਸਨ ਨੇ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਮੁੰਡਾ ਪਲੇਅਰ ਖੇਡਦਾ ਸੀ ਐਂਗਰੋਇਡ, ਉਸਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਗੋਰਿਆਂ ਨੇ ਰਾਜ ਕੀਤਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਤੇ, 47 'ਚ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, 48 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਗੋਰਿਆਂ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਹੀ ਤਿਰੰਗਾ ਲਹਿਰਾਉਂਦੇ ਹੋ। ਵਾਕਈ ਉਹ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਵਾਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕੰਟਰੀ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਸੀ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਆਪਣੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਹੈ ਸੀ, ਉਹ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਟੀਮ ਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਰਾਜ ਕੀਤਾ ਉਹਨੂੰ ਜਿੱਤਿਆ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਕਹਿੰਦੇ ਬੜੇ ਸਪੋਰਟਸਮੈਨ ਨੇ ਉਹ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਗੋਲ ਕਰਤੇ ਨਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ, ਕਮ ਔਨ ਬਲਬੀਰ, ਸਕੋਰ ਵਨ ਮੋਰ, ਮੇਕ ਇਟ ਹਾਫ ਏ ਡਜ਼ਨ, ਦੇ ਵਰ ਸਪੋਰਟਿੰਗ। ਗੋਰਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਗੋਰਿਆਂ ਨੇ 52 'ਚ ਕੀ ਹੋਇਆ? 52 'ਚ ਮੈਂ ਵਾਈਸ ਕੈਪਟਨ ਸੀ, ਹੈਲਸਿੰਕੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਸ਼ਰਟ ਦਾ ਨੰਬਰ 13 ਸੀ, ਲੱਕੀ 13 ਸਾਡੇ ਲਈ, 13 ਹੀ 13 ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਨਲੱਕੀ ਸੀ, ਲੋਕਾਂ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੇ ਮਾਹੌਲ ਕਰਨੇ ਅਨਲੱਕੀ, ਪਰ ਅਨਲੱਕੀ ਨੰਬਰ, ਅਨਲੱਕੀ ਨੰਬਰ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਭਾਈ ਇਹ ਬੜਾ ਲੱਕੀ ਨੰਬਰ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਬਾਬੇ ਨੇ 13 ਹੀ 13 ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਜਿੱਤ ਗਏ ਫਿਰ ਉਹ ਨਿਆਣੇ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ, ਭਾਈ ਵੈਰੀ ਲੱਕੀ ਨੰਬਰ, ਵੈਰੀ ਲੱਕੀ ਨੰਬਰ, 13 ਵੈਰੀ ਲੱਕੀ ਨੰਬਰ। ਕਿੰਨੇ ਗੋਲ ਕੀਤੇ ਉਸ ਓਲੰਪਿਕਸ 'ਚ ਤੁਸੀਂ? ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਨੇ ਅਸੀਂ 6-1 'ਤੇ ਜਿੱਤੇ ਹੋਲੈਂਡ ਨੂੰ ਫਾਈਨਲ 'ਚ, 6-1 'ਤੇ ਫਾਈਨਲ ਜਿੱਤੇ, ਅਤੇ ਟੀਮ ਨੇ 6 'ਚੋਂ 5 ਗੋਲ ਮੇਰੀ ਸਟੇਕ ਨਾ ਹੋ ਗਏ, ਇਹਦਾ ਵੀ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇਤਿਹਾਸ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਟੀਮ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ, 5 ਗੋਲ ਦਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਇੰਡੀਆ
ने फाइनल च 5 गोल किए सी, मैं ते प्लेयर सा, मेरी ड्यूटी सी गोल करना, मैं वो गोल किए, ठीक है, खुशी की गल है, मैनू भी खुशी है, ते जिहड़े सुनने वाले है कि मैं गोल किए, इंडिया जितिया इन्हें गोलों से सारे खुश होंगे। 93 साल की उम्र हो गई है, देश वास्ते इन्ना कुछ किया है, बहुत सारे सवाल देश दे उत्ते उठते ने, फिर भी तुसी कुछ खिलाफ सुनने तैयार नहीं है, हुण भी तुसी कह रहे हो कि वो गोल देश वास्ते ड्यूटी सी ता कीते है, इस तरह क्यों? मेरी टीम ने बचपन तो वही सीखा, बाप जेड़े सी फ्रीडम फाइटर सी, अंग्रेजा के राज जेल च कई बार गए, कदे जेल दे अंदर कदे बाहर, ते उही खून मेरे सी, देश देश अपना देश अपना देश, जदों पहलो जो देखी सी ना, पहलो टीमां जितियां 1928-36 च यूनियन जैक दे झंडे नूं ओनर जांदी सी, इंडिया कॉलोनी सी एक, जदों मैं खेडिया 3 ओलंपिक्स, साडा तिरंगा, साडा झंडा, साडा तिरंगा, जो ऐ खुशी हुंदी सी, पहले 48 जो तिरंगा साडा उपर नूं जाण डिया सी ना, ते मैनूं ऐ लगदा सी मैं भी उड़दा जाना उदा नूं, बहुत शुक्रिया ला, मैं तो उत्थे खड़ा स्टेज ते, लेकिन फीलिंग फीलिंग उस पर ओही देश तो सिर्फ मेजर ध्यान चंद नू याद करता है, तुहानू तो याद भी नहीं करते? याद करन दी गल है, ए होर है, याद करन तो होर कईयां नू याद करदे आ, लेकिन मैं ए ध्यान चंद मेरा सीनियर प्लेयर सी, मैं ओदी इज्जत करदा, ए दूसरी गल है कि रिकॉर्ड मैं ओहनां नू ज्यादा क्रिएट करते, गोल ओहदे नू ज्यादा स्कोर किते, गोलां दा रिकॉर्ड भी रखिया, ए, मेरे नाल लगदा कि किन्ने गोल फाइनल 6-1 6-2 तेरे गोल किन्ने भाई, मेरे 5, और जे कोई अगा पुछो सेमीफाइनल 3-3 मेरे, एक मेरी ड्यूटी गोल करना सी, ओहदा क्रेडिट मेरी टीम नूं जांदा या इंटरनेशनल ते मेरी कंट्री नूं जांदा, मेरी ड्यूटी है गोल करना, मैं गोल करना सी। ਤੁਸੀਂ ਕੋਚ ਸੀਗੇ, ਮੈਂ 56 ਵੱਲ ਆਉਂਗਾ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 75 ਚ ਤੁਸੀਂ ਕੋਚ ਸੀਗੇ, ਮੈਂ ਕੋਚ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਈਫ ਬਿਮਾਰ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਤੁਸੀਂ ਕੋਚਿੰਗ ਦਿੱਤੀ, ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਾਲਾ ਉਹ ਵਾਕਿਆ ਦੱਸੋ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਧ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਛ ਲਿਖਵਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਗਿਆ ਯਾਰ, ਡਾਇਨਿੰਗ ਰੂਮ ਠਹਿਰੇ ਹੋਏ ਸੀ ਉੱਥੇ, ਜਿਹੜਾ ਗਰਲਸ ਹੋਸਟਲ ਨੰਬਰ 3 ਸੀ ਸ਼ਾਇਦ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਡਾਇਨਿੰਗ ਰੂਮ ਬੜਾ ਵੱਡਾ, ਉੱਥੇ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਖਾਂਦੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋਸ਼ ਵਾਲੀ ਜੀ ਲਿਖਾਈਏ, ਰੀਗੇਨਿੰਗ ਵਰਲਡ ਸੁਪਰੀਮੇਸੀ ਇਜ਼ ਅਵਰ ਗੋਲ, ਉਹ ਕਈਆਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਕੀ ਲਿਖਵਾ ਤਾ, ਸੈਮੁਅਲ ਬੈਨਰਜੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਮੇਰੇ ਬੜੇ ਦੋਸਤ, ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ ਦੇ ਐਡੀਟਰ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਐਡੀਟਰ, ਇਹ ਸਭ ਆਪਣੇ ਕਿਆ ਲਿਖਾ ਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੈਮੁਅਲ ਭਾਈ ਕਿਆ ਲਿਖਾਊਂਗਾ, ਹਾਰਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਜੀ ਤੋਂ ਬਾਤ ਆਪਕੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਆਪਣੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਲਿਖਾ ਦਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਇਸੇ ਉੱਪਰ ਔਰ ਕੁਛ ਲਿਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਾ, ਉੱਪਰ ਹੋਤਾ ਉਹ ਵੀ ਲਿਖਾ ਦਿੱਤਾ, ਜਿੱਤਨੇ ਚਲੇ ਜਿੱਤਨੇ ਚਲੇ। ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਤਨੀ ਬਿਮਾਰ ਸੀਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਤਾਂ ਮਿਲੇ, ਉਹ ਕੀ ਕਿੱਸਾ ਸੀਗਾ? ਉਹ ਮੈਂ ਗਿਆ ਨਾ ਤੇ ਉੱਠ ਕੇ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਠੀਕ ਸੀ, ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚੋਂ ਆ ਗਏ ਸੀ ਵਾਪਸ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਉਹ ਦਿਖਾਓ ਮੈਨੂੰ, ਫਿਰ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਮੰਗਾਇਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਵੀ ਖਿਚਾਈ, ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਗਈ, ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਗਏ, ਟੀਮ ਨੂੰ ਜਿਤਾ ਕੇ ਲਿਆਏ ਹੋ, ਉਹ ਫੋਟੋ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਬੈਡਰੂਮ 'ਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ। ਮੋਗੇ ਚਲੀਏ ਹੁਣ ਆਪਾਂ, ਮੋਗੇ ਮੋਗੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ, ਬਚਪਨ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ। ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਬੜੇ ਸਖਤ ਹੈਗੇ, ਵੈਰੀ ਸਟ੍ਰਿਕਟ, ਡਰ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਮੇਰੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਇੰਨੇ ਸਖਤ ਸੀ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਸਕੂਲ ਦਾ ਸਾਡੇ ਦਾ ਸਫਾਈ ਕਰਮਚਾਰੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਦੁਆਬੇ 'ਚ ਆਇਆ ਸਾਂ, ਦੁਆਬੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਸਾਰਾ ਆਮ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਸਾਰਾ ਫਲਾਨਾ ਇਹ, ਸਾਰਾ ਫਲਾਨਾ ਇਹ, ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨਾ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬਦਲ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕਹਿ ਤਾ, ਇੱਕ ਬਰਾਬਰ ਸਾਂ, ਦੋਸਤਾਂ ਸਾਂ, ਲੜਾਈ ਹੋ ਗਈ, ਸਾਰਾ ਕਹਿ ਤਾ,
उन्हें मेरे फादर ने कहता मुझे गाली दी इसने, ओए होए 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 बढ़िया ठुकियाँ बढ़िया ठुकियाँ। फादर रास्ते सख्त से बड़ा मार डेग पर फिर खड़ा फिर ठुके। कितने साल दे सी उदों तुसी? हाले स्कूल दाखला 5 साल दा या 6 दा होऊंगा, 6 साल दा दाखला ते चंगे ठुकियाँ। खैर उदो बाद मतलब मैं तो पहले ही नहीं कहता सी पे वो खेडते से न्याणे ते दुआबे चो आया से सारा गांव कहते से मैं भी कहता ठुकियाँ मेरे फादर ने कहता गाली दी है। माता बचाउण नहीं आउंदे सी जदों फादर स्ट्रिक्ट सीगे तां ओह रेस्क्यू वास्ते नहीं आए कदे? माता माता नहीं गा फादर दे सामने कोई नहीं बोलदा सी, बड़े डिसिप्लिन लो ते एक्चुअली उदू बाद गाली दा सवाल है कदे उंज नहीं गाली दित्ती सी यानी मां बाप ने शुरू तो ही सिखाउंदे वी गाली खराब चीज है गाली खराब चीज है। वो जो साला से दुआबे वाले सारे कहते दुआबे का जन्म से मैं भी कहता अजकल नहीं कहता अजकल तो उनकी गाली ऑफेंस है। पर मां नाल मुंडियां दा बहुत इंक्लीनेशन हुंदी प्यार हुंदा है। एक बार तुसी शायद स्कूल विच किसे सब्जेक्ट चो फेल होए हो ते लुक भी गए सिगे? स्कूल चो नहीं फेल होए से एफएच फेल हो गया। एफएच फेल होया हर वक्त हाकी हर वक्त हाकी इम्तहान का सोचना ही नहीं हर वक्त हाकी तो रिजल्ट तो पता ही मैनू पता से रिजल्ट का एफ ए का इम्तहान दिता न्याणे पहलों जाते अपना रोल नंबर देखते हैं सीट देख के आ मैं जिस दिन पेपर से उस दिन सीट लगता फिर भी कितने मेरी सीट है तो जे मैनू वाकई पढ़ाई की नहीं तो पास कितों होना से? मैं तो हाकी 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 बहुत चंगा मशहूर हो गया एफ एच फेल हो गया फेल हो गया ते फादर चुप। मैं डरदा लुक गया भी ठुकड़ियां बढ़िया अच ठुकड़ियां बढ़िया और लुक गया उत्ते स्कूल दी बिल्डिंग सामने सी विच ग्राउंड है इधर साडा घर हुंदा सी स्कूल दी बिल्डिंग ते चढ़ के धुप बड़ी हो गई तो रोशनदान दिशा थले करके उतो मेरा घर दिसदा सी हर एक फिक्र पै गया नहर च देख गए स्टेशन लाइन देख गए कि मुंडे खुदकशी ना कर ली हो तो मुंडा इन्ना कमजोर तो नहीं सी खुदकशी कर लेंदा पर डरदा कमजोर सी बाप की मार तो लुक गया ते मां कदे कोठी के अंदर जाए सेन से सेन चुके मेन गेट से आवे मेन गेट ग्राउंड से खोलता उतो मैं दिसदा सी जो मां बार बार आए मां सेहत कमजोर होंगी सी ए करके तुरया ना जावे भी मैं तुरया नहीं गया मैं क्या चलो जनिया ठुकड़ी गया देखी जाऊगा फिर मां तंग मां की तकलीफ देख दिया मैं आ गया आके नैचुरली सारे खुशी हुई आ गया आ गया आ गया वो जरा वहम सी ना कि डुब लग गया हो गया हो पर फादर ने मैंने कुछ नहीं आख्या पर मैनू ही समझ आई भी जे पढ़ाई स्कूल या कॉलेज आया है पढ़ाई भी करनी चाहिए है। उदू बाद मैं पढ़ाई करनी पढ़ाई वाल ध्यान देना शुरू करता हाकी भी खेलनी पर पढ़ाई वाल पूरा ध्यान एफ ए पास इतों अब मेरे सिख नेशनल कॉलेज वाले हाकी खिडारी तौर पर वो आके मेरे फादर नू आखदे भाजी तुहाडा बेटा हाकी बहुत सोहनी खेडदा असीं उहनू लाहौर लै जाइए सिख नेशनल। फादर कहंदे लाहौर जाके मुंडा खराब हो जूगा जिवें हुण कहंदे आ वी चंडीगढ़ आके मुंडा खराब हो जू वो प्रोफेसर अगो आखदा जे खराब जिहड़ा होणा सी हो गया वो हुण इहदों बाद खराब क्यों फेल हो गया असीं लै जाने फेल हुए आम तौर पर फेल नू स्कूल कॉलेज दाखिल नहीं करते वो मैनू फेल हुए नू ही लै गए सिख नेशनल कॉलेज लाहौर। लाहौर केड़े सन की गल हैगी है जी? 41 होना मेरा ख्याल है 41 आजादी तो पहला लाहौर जाहिर जी गल है 41 ते उत्थे लै गए
कमरा मिल गया होस्टल च रहन ग्राउंड मिल गया खेडन सोच आई भी थोड़ी पढ़ाई भी करनी चाहिए है क्लासा मैं अटेंड करता सी अगे भी मोगे भी क्लास कोई मिस नहीं की थी पर पढ़ाई किताब वाल ध्यान नहीं देना सोचना हाकी का सोच देना क्लास बैठे रफ कापी से ग्राउंड बनाऊंदी रहना हाकी से बना गोल कितों उदो फेल होना सी फिर मुड़ के सीखना शुरू कर ले गया पढ़ाई वाल भी थोड़ा ध्यान देना शुरू करता हाकी भी खेलनी और एफ ए भी पास हो गया एफ ए पास होने के नाल मेरी टीम जी सी ना सीखना शुरू कर ली बी लीग उत्थे एक होंगी सी ए लीग हाकी गवर्नमेंट कॉलेज एफ सी कॉलेज डी चंगे पहले सीनियर कॉलेज तो मेरे जानना मेरे कॉलेज की टीम भी ए लीग च आ गई और टीम जित गई और उत्थे मैं खेड दिया देख लिया सरदार हरबेल सिंह मेरे गुरु हाकी दे उदो पहला तो मैं हाकी खेडता सा पर सरदार हरबेल सिंह को जाके खालसा कॉलेज मैं हाकी खेलनी सीखी खालसा कॉलेज अमृतसर अमृतसर खालसा कॉलेज अमृतसर उत्थे और डी पी सन ते नेचुरली वो मैनू मेरे कजन ब्रदर हाकी च बहुत चंगे सी पढ़ाई च बड़े होशियार सी वो साडे कोल शुरू तो ही जन्म तो इकट्ठे सी पर लाहौर तुहाडी मुलाकात किसे होर नाल भी तो हुई सी मुलाकात मेरी बड़िया ना हुई मुलाकात है पर व्याह तो सारे नाल नहीं होया मुलाकात उस वेले ही हुई सी या मैं बाद यूनिवर्सिटी का कैप्टन बन गया से या यूनिवर्सिटी कैप्टन बन 46 विच हुई सी 46 विच कैलकटा नेशनल होया सी और उदे च मैं खेलिया सी मैं पुलिस ट्रेनिंग स्कूल सा तो उतों सिलेक्ट हो गए मैं इधर आ गए ट्रेनिंग विच ट्रेनिंग च नैशनल खेडे तो पंजाब 12 साल शायद 14 साल बाद जितया नैशनल नैशनल जित गए तो बड़ी खुशी हुई पंजाब वाले बड़े खुश हुए और हॉकी दी वाह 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 हो गई टौर हो गई पर व्याह किवें होया व्याह एक मेरे टीचर जी मेरे टीचर बाद च मेरे हमजोल हमजोल भी बन गया सांडो जिन्होंने कहते हैं साड़िया बीविया जेड़िया सी वो फर्स्ट कजन सी उन्होंने कितने गल की होनी है मेरे इलाज ना भाई मुड़ा बड़ा अच्छा चंगे पढ़ाई प्लेयर बड़ा अच्छा करते करते तो गल हुई उहदे चो 46 विच ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਵੈਰੀ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਰੀਅਲੀ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਫੋਟੋ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੇ ਵੀ ਤੇਰਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਅਤੇ ਨੈਚੁਰਲੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਵਿਆਹ ਕਰਦੀ ਹੈ ਵਿਆਹ ਕਰਦੇ ਪੁੱਛੇ ਵੀ ਪੁਰਾਣੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਨੈਚੁਰਲੀ ਵੀ ਹਾਂ ਤੂੰ ਇਹਦੇ ਲਓ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਸੋ ਇਹ ਸਟੋਰੀ ਹੈ ਔਰ उस लड़की ने मेरी तीन ओलंपिक्स विह हो गया तीन ओलंपिक्स से उन्होंने क्रेडिट जाता नहीं तो आम तौर पर विह हो जाए ना तो मैं तीन ओलंपिक विह तो बाद जितिया आम प्लेयर विह तो बाद आके खेलना छड़ देंगे साथ दिता उन्होंने बहुत साथ इन्ना कि एनकरेज करना खेलो जित के आओ खेलो जित के आओ ये नहीं भी आके रोंदू रोंदू जा बहो रोटी ले ले खेलो जोशना फिट रहो खेलो जित के आओ और जितते रहे पहलियां जितां जड़ियां सी वो माँ बाप नूं सेहरा जांदा जड़ियां विआह तों बाद दियां जितां मेरी वाइफ नूं सेहरा जांदा सो याद आउंदी अज उहनां दी ਯਾਦਾਂ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦੀਆਂ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪ੍ਰਾਊਡ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਐਸਾ ਜੀਵਨ ਸਾਥੀ ਮਿਲਿਆ ਜੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਇੰਨਾ ਸਾਥ ਮਿਲਿਆ ਹਾਂ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਇੰਨੇ ਸਾਲ 83 ਤੱਕ ਮਰੇਗਾ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਜੋਸ਼ ਨਾ ਮਤਲਬ
जितने का भी खेलो जितो जो कैप्टन बन गया चीफ कोच हो गया जिताओ टीमों यानी वाइफ का एक कहना भी जित के आओ एदू वी गल की हो सकती है जो वाइफ हो सट्टन लग जाए बस करो हूँ खेलना बंद कर दो तो आपे खेलना गया ठीक है ना आम प्लेयर होंगे जो रह जाते विह तो बाद और ज्यादातर विह तो बाद रह ही जाते हैं बिल्कुल बहुत खेले रेयर ने जो विह तो बाद खेले गए जितते हो ओलंपिक के इतिहास के 16 आइकॉनिक प्लेयर जेडे उन्होंने चूज किए तुसी उन्होंने एक सीगे देश वास्ते बहुत वड्डी मान की गल सी तुहानू किवें महसूस होया 16 उन्हें चुने सी 16 आइकॉनिक ओलंपियन जिन्हां चो 8 मैन 8 वेमेन जी 8 मैन चो मैं कल्ले इंडियन कल्ले हॉकी प्लेयर बाकी दूसरी कंट्रीज दे कोई किसी गेम का जिस तरह जेसी ओवन एथलैटिक्स का अमरीका का उस तरह हॉकी चो मैं कल्ला ही सारे वर्ल्ड चो ते बड़ी खुशी नेचुरली ओदे हिसाब ना फिर आइकॉनिक ओलंपियन पर इतों सिद्ध होंदा है कि ओलंपिक एसोसिएशन ने तुहानू ग्रेटेस्ट हॉकी प्लेयर घोषित किया है तुहाडा देश क्यों नहीं करता तुसी फिर भी ओदे खिलाफ बोलन दे लई क्यों नहीं राजी हैगे नहीं नहीं मेरा देश भी करता है हमेशा करता मैं अपने देश के खिलाफ नहीं कुछ कहना था कहना और ना मैंने कुछ शिकायत है देश ना मैंने कोई तोड़े मेडल्स चोरी हो गए सिर्फ तोड़े मेडल चोरी होंगे ने बाकी सब का समान साई दे विच उसे तरह पिया है जो मेडल्स तुसी साई दे विच दित्ते हाँ उन्हें बारे आज तक ना कोई FIR दर्ज हुई है ना उन्होंने यदा जवाब दिता है उन्हें विच देश का तो कोई कसूर नहीं लोगों का कसूर है जो काम कार करते हैं देश तो वक्री चीज है उपर सब तो जो उस वे ऑर्गेनाइजर ने उन्होंने कसूर है मैडल जी ने लाए फिर नहीं सामभे उन्होंने कसूर है देश का ना बहुत उपर है 56 बहुत घट समा सा रह गया 1956 जाते हुए वह यादा साड़िया ताजिया करो जो कंटिजेंट लीड किया सू बारे भी दसो मैं 1952 ते 56 च रेयर है दो बारी इंडियन कॉन्टीनेंट नूं लीड कीता बहुत खुशी दी गल होई फिर झंडा फड़िया अपने मुल्क दा ते अगे जगे जा रहे हैं मुंडे कहे तैनू फिल्म भी दिखावांगे देखने जाओ ते ओह ते बड़ी खुशी हुंदी याद आउंदी है ओह यादां जिहड़ियां ने आदमी दिल च खुशी तौर ते फिर मैं खुश है मेरी टीम जीती है मेरी कंट्री ने मैनू ऑनर दिती है कि मैं उस टीम का कैप्टन बनया मैं जिथे भी गया न्यूजीलैंड गया आस्ट्रेलिया गया सिंगापुर मलिया जिथे जिथे खेडे मोहर वाहवा वाहवा हुई है किसी और इस रूप से खेडे ये नहीं कि वागटा खेड मैं इस रूप से खेडे कंट्री नू रिप्रजेंट किया मैं कंट्री के खिलाफ किए गया सर कहीं नहीं गया सर 56 के गोल्ड की कहानी सी 1956 च मैं कैप्टन डिकलेयर हुआ प्रैक्टिस दे विच ट्रेनिंग की पूरी टीम इतने बाल वजी सी अस्टेक पड़ी सी फ्रैक्चर हो गया सारा हाथ मेरे कम नहीं सी करते तो होल्ड ही करता सा हॉकी मुश्किल पर रेपुटेशन उदो मैं कहा सी कि मैनू ना खिलाओ मैं फिट नहीं पूरा तो मेरे ऑर्गेनाइजर उदो जिहड़े सीगे मिस्टर अश्विन कुमार सी राजा बलेंद्र सिंह सी विद्या चरण शुक्ला से मिनिस्टर वो सारे कहते भी नहीं तेनू खड़ा जरूरी है तू बेशक खड़ा हो जाए ग्राउंड से जाके क्योंकि तेरा रेपुटेशन बड़ा और रेपुटेशन के हिसाब न अपोजिशन जी होंगी एक की बजाय दो प्लेयर उत्ते लाई रखती है इनू ना जान दो इन ना जान दो एक अद्धा प्लेयर खाली हो जाता साडा उन्होंने आसान हो जाता गोल करना तो मैनू मैन उ काम मैं किया खेलिया जरूर खेल के मतलब हॉकी भी फर्डे से होंगी पर आई प्लेड जिस तरह मैंने गाइड किया और जरा किया प्रोग्राम बनाया सी मेरे से आदमी आने दो आते भी रहे मैं मीट भी करने की कोशिश करते रहे तो बाल दूजे दे दौ उन्होंने खुल मिलेगी पूरे ओलंपिक च भारत के खिलाफ कोई गोल नहीं होया उस ओलंपिक कोई गोल नहीं होया
जितने तक मैं याद है कोई गोल नहीं हो 36 के 37 गोल असि शायद किए तो साढ़े सिर नहीं हो आखिर जाते जाते राष्ट्रगान जदों वज्या चाहे 48, 52, 56 चाहे वह 75 दे वर्ल्ड कप का फाइनल जितया भारतीय राष्ट्रगान वज्या ओलंपिक्स दे विच झंडा उत्ते जा रहा सी बलबीर सिंह सीनियर दे अंदर किस तरह की फीलिंग सी गया? जितने की खुशी सारे नूं हुंदी है झंडे की खुशी खास तौर करके मेरे फादर फ्रीडम फाइटर उन्हां तों भी सिखिया सी अपना झंडा उदों महसूस किया जदों झंडा उपर नूं जा रहा सी फिर फादर याद आए कि इहदा मतलब है इंडिया की ऑनर की निशानी जित दी की है झंडा जित दी निशानी झंडा टीमां तो बड़िया खेल दियाँ जिहड़ी जितदी है उहदा झंडा उपर नूं जांदा जदों उपर नूं जा रहा सी ते एक्चुअली उदों फीलिंग इह सी कि मैं इस तरह उहदे झंडे दे नाल ही उड़दा जा रहा एक्चुअल फीलिंग हुण उह दसदा मैनूं बड़ा उस वेले दा टाइम याद आउंदा भी मैं जा रहा झंडा उपर चले गया फिर देखे मैं तो खड़ा जमीन ते एक्चुअली फीलिंग आदमी के दिल च पैदा होंगी भी हाए मेरी टीम जीती है मेरी कंट्री का झंडा मेरी कंट्री का झंडा दुनिया सलूट कर रही है। बलबीर जी डेली पोस्ट पंजाबी तुहाडा इंटरव्यू करके अपने आप नूं सन्मानित महसूस कर रहा है सानू समा देने वास्ते बहुत बहुत धन्यवाद। तुसी आए हो तुहाडी बहुत बहुत मेहरबानी तुसी इंटरव्यू कीती है जिस सदके जदों मर्जी आओ जदों जिन्नी बारी चाहो आओ हाकी दे सिलसिले च हाकी नूं उहदा पहुंचाउण वास्ते जिन्नी इंटरव्यू करोगे मैं कर देवांगा। बहुत बहुत धन्यवाद तुहाडा शुक्रिया तुहाडा धन्यवाद। उम्मीद है कि तुहानूं इह इंटरव्यू बहुत पसंद आया होवेगा साडी आस है कि यह इंटरव्यू हर उस परिवार हर उस बच्चे तक पहुंचे जो अपने बच्चों नूं देश दा नां चमकाउण दे लई प्रेरित करना चाहते ने। फिलहाल मैनूं दिओ इजाजत तुहाडा होस्ट सिमरनजोत सिंह वल्लों धन्यवाद। सत श्री अकाल जे तुसी कैनेडा स्टूडेंट वीजे ते जाना चाहते हो पर आइल्स विच ओवरऑल तो 6 आ गए एक विच 5.5 बैंड करके डरते हो जा कैनेडा दा स्टूडेंट वीजा रिफ्यूज़ करवा बैठे हो या स्टडी गैप ज़्यादा होन करके सोचते हो कि कित रिफ्यूजल ना आ जाए तो अज ही पिरामिड ई सर्विसिज़ नू मिलो और कैनेडा जाने अपने सुपने नू साकार करो।